ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, घर में मौजूद चीज़ों से ही बना है। चले आइए चलते हैं इसे किस तरीके से मैंने बनाया है, आप भी देखें। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले काली मिर्च को लिया, 1/4 कप मैंने यहाँ पर काली मिर्च को लिया। काली मिर्च के बहुत से फ़ायदे हैं, जिस्म में गर्मी पैदा करता है और वज़न भी कम करता है और नहायत ही मुफीद है। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे लौंग को ले लिया। यहाँ पे लौंग मैंने 2 टेबलस्पून लिया है, जो कि ज़ुकाम खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है और इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पर बड़ी सब्ज़ इलायची ले ली। सब्ज़ इलायची को मैंने यहाँ पे लिए, जो दमा हाजमे के लिए बहुत ही मुफीद है। 18 दाने इसके मैंने लिए होंगे और आपको नहायत ही जिस्म के अंदर ठंडक महसूस करता है। इसके बाद फिर मैंने ये बड़ी इलायची ले ली है, ठीक है। बड़ी इलायची को मैंने इसमें से इसके दाने से निकाल लिए, जो कि चेहरे के दाग धब्बे जो होते हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, खून को साफ़ करता है। तो हमने इसके जो अंदर के दाने हैं उसको इस्तेमाल करना है, ताकि इसके इस्तेमाल से हमारा जो हम लोग चीज़ बना रहे हैं नहायत ही अच्छी रह जाए, हमारा चेहरा भी साफ़ हो जाए और खून भी हमारा इसके साथ साफ़ होता रहेगा। मैंने दाने ले लिए थे, ठीक है। 7 से 8 दाने मैंने बड़ी इलायची के लिए और उसके दाने मैंने निकाल दिए और ये देखें इसके जो छिलके से थे उसको मैंने साइड पे कर दिया। दाने मैंने डालने थे, दाने मैंने इसके अंदर डाल दिए। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पर ले लिया दालचीनी को ले लिया, ठीक है। ये दालचीनी यहाँ से 15 दाने होंगे, जो कि वज़न को कम करता है, नज़ला ज़ुकाम और पुरानी खांसी को भी कम करता है और वज़न को भी बहुत अच्छे तरीके से बैलेंस में लेकर आता है, कम करता है। इसके बाद फिर मैंने सौंफ को ले लिया, जिसमें विटामिन ए सी भरपूर ताकत में पाया जाता है, नज़र तेज़ होती है, खून साफ़ होता है, ठंडक का असर देता है। इसके बाद फिर मैंने 1/4 कप मैंने यहाँ पर ज़ीरे का लिया। सौंफ मैंने 1 कप लिया था और ज़ीरा मैंने 1/4 कप ले लिया, ठीक है। ये नहायत ही ज़बरदस्त है, जिस्म की गैस है, वज़न कम करना, बच्चों को भूख ना लगना, मतली, पेट की चर्बी, शुगर कंट्रोल वगैरह में भी बहुत ही ज़बरदस्त है और वज़न भी कम करता है और खांसी वगैरह का भी, नज़ला ज़ुकाम का भी बहुत ही अच्छा रहता है। इसके बाद फिर मैंने चूल्हा लगा लिया दरमियानी आंच पे, देखें इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया और उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर 1/2 कप अदरक का पाउडर डाल दिया। चूल्हा अब बंद था, ठीक है। और फिर मैंने अदरक का पाउडर डालकर इनको अच्छे तरीके के साथ मैंने मिक्स करने लग दिया, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी जो तवा था, जो पैन था, वो गर्म ही था। इसके बाद फिर मैंने इसको इस तरीके से जूसर के जार में डाल दिया और इसको मैंने ग्राइंड करना शुरू कर दिया। देखें अब ये ग्राइंड हो रहा है। ग्राइंड होने के बाद इसका इस तरीके के साथ, ये देखें कितना ज़बरदस्त सा ग्राइंड हो गया है। आपने इसको इस तरीके से ग्राइंड कर देना है। ग्राइंड करने के बाद आपने एक प्याले में डालना है, लेकिन ये गर्म सा होगा, क्योंकि जूसर से ग्राइंड होने के बाद ये गर्म है। आपने गरम गरम इसको बोतल में नहीं डालना है, इसको ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद फिर आपने इसको एक बॉटल के अंदर डाल देना है। बॉटल को अच्छे तरीके से आपने धो लेना है, अंदर से गीली नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल खुश्क होनी चाहिए। खुश्क होने के बाद फिर आपने इसको इसके अंदर डाल देना है। आप लोग मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और प्यारा सा कमेंट्स कीजिएगा। और फ्रिज में भी इसको रख सकते हैं। आपने इसको रख देना है इस तरीके के साथ। जो जो चीज़ें मैंने इसके अंदर डाली, मैंने आपको साथ साथ उनके फ़ायदे भी बताए कि उनके क्या क्या फ़ायदे भी हैं। नहायत ज़बरदस्त है, मैंने ख़ुद इसको इस्तेमाल किया है। मेरी तबीयत पिछले दिनों में बहुत ख़राब थी, तो जब इस्तेमाल किया तो मुझे फ़ायदा हुआ, तो मैंने कहा क्यों न मैं आपको भी ये सब कुछ बताऊं और आपको भी फ़ायदा हो, क्योंकि अच्छी चीज़ शेयर करने में नहायत ही सवाब का काम है और आप किसी और को बताएंगे तो इससे दूसरों को भी फ़ायदा होता है। ये देखें इस तरीके से मैंने बॉटल में डाल दिया और इसके बाद फिर मैंने गरम गरम मज़ेदार सी चाय बना ली। चाय के बाद फिर मैंने इसमें कितना डाला, 1/2
टीस्पून डालिए, ठीक है। ये नहीं है कि भर भर के चमचे आप लोगों ने भर भर के डालने, नहीं, आपने इसके अंदर हाफ़ टी स्पून इस तरीके से डालकर जितनी आपको चाय चाहिए आपने ले लेनी है। बाकी घर वाले ठीक हैं, वो नहीं इस्तेमाल करना चाहते, उनके लिए, जो बीमार है उसके लिए हाफ़ टी स्पून आपने इसके अंदर डाल देनी है गर्म चाय में और इसको मिक्स करके पी लेना है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।